मैं डॉक्टर विजय सिन्हा यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। पिछले दिनों मैंने पिछले वीडियो में कोराइजा यानी नस्ल कैटर पर आप लोगों के साथ चर्चा की थी। आज मैं लोगों में होने वाले आम बीमारी खांसी एवं उसके होम्योपैथिक उपचार के बारे में हम लोग चर्चा करेंगे। परंतु इसके पहले इस वीडियो के नीचे दिए गए बटन लाइक को दबा दें तथा अधिक से अधिक शेयर करें। यदि आपने मेरे वीडियो को पहले सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दें और बेल बटन दबाना न भूलें। जब मुंह के तालू में इन्फ्लामेशन होता हो तो उसे फ्रेंजाइटिस कहते हैं, और जब लेरिंग्स और ट्रेकिया में इन्फ्लामेशन होता है तो उसे लेरेंजाइटिस कहते हैं। जब ब्रोंकाई में इन्फ्लामेशन या शोथ होता हो तो उसे ब्रोंकाइटिस, और जब ब्रोंकाइल ट्यूब का इन्फ्लामेशन होता है या शोथ होता है तो उसे निमोनिया कहते हैं। प्रारंभ में एकाएक ठंड लग जाने के कारण अत्यधिक खांसी यदि किसी रोगी को होने लगे, इसमें लेरिंग्स और ट्रेकिया यानी विंड पाइप में इन्फ्लामेशन हो जाता है। ऐसे ठंड लगकर एकाएक सूखी खांसी अत्यधिक होने लगती है। खांसी के साथ बेचैनी और प्यास ज्यादा लगती है। ऐसे रोगी को मैं एकोनाइट 30 नंबर की 2-2 बूंद प्रत्येक 4 घंटे पर रोगी को देने का परामर्श देता हूं। यदि रोगी को रात में सूखी खांसी लगातार होता है, खांसते खांसते उसका गला रूंधने एवं दुखने लगता है, खांसी बहुत अधिक होती है, खांसते खांसते उसका चेहरा लाल हो जाता है, खांसी से बेचैनी अनुभव करता है, तो ऐसे रोगी को मैं बेलाडोना 30 की 2-2 बूंद 2-2 घंटे पर तब तक देने की सलाह देता हूं जब तक कि उसका खांसी कुछ कम न जाए। यदि रोगी का खांसी बहुत सूखा हो, मुंह के अंदर भी एकदम सूखापन हो, कफ कठिनाई से निकलता हो, प्यास अधिक लगता है और अधिक मात्रा में पानी पीता है, खांसते खांसते रोगी को सिर में दर्द हो जाता है, खांसने पर सीने में भी दर्द हो जाता है, हरकत से खांसी और बढ़ जाता है, तो ऐसे ऐसा रोगी चिड़चिड़ा भी हो जाता है। ऐसे रोगी को मैं ब्रायोनिया एल्बम 30 नंबर की प्रत्येक 4 घंटे पर देने की सलाह देता हूं। यदि रोगी के छाती में ज्यादा कफ जमा रहता है, छाती में घरघराहट रहता है, रोगी समझता है कि यदि मैं खांसूंगा तो बलगम निकल जाएगा, लेकिन खांसने पर बहुत थोड़ा बलगम निकलता है और छाती में कफ घरघराता है, तो ऐसे रोगी को मैं एंटीमटार्ट 30 की दिन में प्रत्येक 4 घंटे पर 2-2 बूंद देने की सलाह देता हूं। यदि रात में सोते समय
ब्रोंकाई में सुरसुराहट से होने वाली खांसी हो, सर्दी या बरसात के दिनों में खांसी बढ़ जाती है। अक्सर यह खांसी रात में सोने के समय ज़्यादा बढ़ जाता है। सोने के समय रोगी बेचैनी का अनुभव करता है। तो ऐसे रोगी को मैं रस-टक्स 30 नंबर की प्रत्येक 4 घंटे पर देने की सलाह देता हूं। यदि किसी रोगी को सूखी खांसी हो या हुपिंग कफ वाली खांसी हो और कफ नहीं निकलता हो, खाने पीने से खांसी कम जाती हो, गर्म पदार्थ खाने से या ठंडी हवा से खांसी बढ़ जाती हो, गले में गहराई से खांसी उठती है, सांस लेने में दिक्कत होती है, तो ऐसे रोगी को मैं स्पॉन्जिया 30 की प्रत्येक 4 घंटे पर 2-2 बूंद रोगी को देने की सलाह देता हूं। यदि किसी रोगी को सूखी खांसी, घरघराने वाला कफ, गले के ऊपर सुरसुरी, गले के ऊपरी भाग में सुरसुरी हो, ठंडी हवा से खांसी बढ़ जाए, कफ नहीं निकलता हो या कम निकलता हो, तो ऐसे रोगी को मैं हीपर सल्फर 30 नंबर के प्रत्येक 4 घंटे पर देने की सलाह देता हूं। यदि रोगी को खांसते खांसते हुपिंग कफ के जैसा लगने लगे कि अब यह खांसी हुपिंग कफ का रूप ले लेगा, खांसी का दौर लगातार बढ़ता रहे, गला घुट रहा हो, गले में पंख सटे रहने के जैसा लगता हो, तो ऐसे रोगी को मैं मात्र एक खुराक सुबह खाली पेट में ड्रोसरा 30 नंबर की 2 बूंद देने की सलाह देता हूं। ड्रोसरा की दूसरी खुराक नहीं देनी चाहिए। एक खुराक ही इस दवा का बहुत अच्छा परिणाम देगा। यदि किसी रोगी को लैरिंक्स में सरसराहट हो, खांसते समय ट्रेकिया में दर्द हो, कफ बहुत कड़ा, सफेद और पीला हो, यदि रोगी खांस कर कफ मुंह से बाहर निकालता है, जब मुंह से बाहर कफ फेंकता है तो वह कफ तार या धागे के जैसा खींचा चला जाता है, यानी कि कफ बहुत ज्यादा लसलसेदार होता है। रोगी को कपड़ा खोलने पर या गहरी सांस लेते समय खांसी अधिक होने लगती है, सुबह नींद टूटने पर भी खांसी अधिक होती है, तो ऐसे रोगी को मैं कैलीवाइक्रोम 30 की 2-2 बूंद प्रत्येक 4 घंटे पर देने की सलाह देता हूं। यदि रोगी को रात में सोते समय ज्यादा खांसी होती है, ब्रोंकाई में सुरसुराहट के साथ अधिक खांसी हो, यदि सोते समय चादर से हाथ या शरीर का कोई भी अंग बाहर निकल जाए तो उसकी खांसी बढ़ जाती है। रोगी गरिष्ठ भोजन नहीं पचा पाता है, रोगी बाएं करवट भी नहीं लेट सकता है, उसका कफ गाढ़ा, पीला या हरा हुआ करता है, शाम में कफ गाढ़ा और सुबह में कफ ढीला हुआ करता है, तो लेकिन इसका कफ कैलीवाइक्रोम की तरह लसदार नहीं होता है, इसका कफ चिपकने वाला नहीं होता है, इसका कफ केवल गाढ़ा
पीला और हरा नहीं चिपकने वाला निकलता है, तो ऐसे रोगी को पल्साटिला 30 दिन में प्रत्येक 4 घंटे पर 2-2 बूंद मैं देने की सलाह देता हूं। ऐसे तो खांसी के लक्षण के अनुसार हेमियोपैथिक चिकित्सा में बहुत सी दवाएं हैं, परंतु उतनी कोई सारी दवाइयां देना यहाँ संभव नहीं है। इसलिए मैं यहाँ उस दवाइयों से ही खांसी की चिकित्सा का वर्णन कर रहा हूं। यदि यह वीडियो आपको अच्छा लगता हो तो नीचे दिए गए बटन लाइक को दबा दें। यदि आपने मेरे इस वीडियो को कभी सब्सक्राइब नहीं किया हो तो सब्सक्राइब कर दें और शेयर अधिक से अधिक करें, तथा कुछ संशय हो तो कमेंट बॉक्स में जाके अवश्य लिखें। धन्यवाद। जय भारत।